एक तोता हमेशा नई नई बातें सीखने की कोशिश करता था। एक दिन उसे शिकारियों की बातें सुनने का मौका मिला, जो एक बड़े परिंदे को पकड़ने की मंसूबाबंदी कर रहे थे। तोते ने अपने जंगल के दोस्तों को खबरदार किया और उन्हें महफूज जगह पर जाने को कहा। शिकारी जब जंगल पहुंचे तो कोई परिंदा उनके जाल में नहीं आया। सब परिंदे तोते का शुक्रिया अदा करते हुए बोले, तुमने अपनी अकल से हमें बचा लिया। तोते ने कहा, हिफाजत अकल और इत्तेहाद से मुमकिन है।